अगर आपको रात में स्नोरिंग हो रही है खर्राटे, तो इसका मतलब है आपको ऑक्सीजन की कमी हो रही है। चलो समझते हैं ऐसा क्यों होता है। दरअसल कहानी शुरू होती है आपके गले से। जैसे ही मसल्स रिलैक्स होते हैं, आपकी हवा का रास्ता पतला हो जाता है, मतलब गले में ट्रैफिक जाम शुरू। अब आप हवा खींचते हो जोर से, तो आपके टिश्यू वाइब्रेट होते हैं जैसे कोई लो बजट का मैजिक शो चल रहा हो, और वही वाइब्रेशन बदल जाती है आपके खर्राटे में। लेकिन ध्यान रखने वाली बात यह है कि अगर आवाज इतनी ज्यादा तेज हो कि बगल वाला उठ के आपके एक चमाटा लगा दे, आपको ऑक्सीजन की कमी हो रही है।